नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है स्वास्थ्य सूत्र विद डॉक्टर पूजा में। सबसे पहले तो आप सबसे माफ़ी चाहूँगी क्योंकि काफ़ी समय से आपके बीच उपस्थित नहीं हो पाई। दीपावली और अन्य व्यस्तताओं ने बांध के रखा था जैसे, लेकिन कोई बात नहीं, एक बार फिर से आज अपना क्रम चालू करते हैं। और आज स्वास्थ्य सूत्र में एक बहुत ही साधारण सी चीज़ आपके लिए लेकर आई हूँ। चीज़ जितनी साधारण है, उसके औषधीय प्रयोग उतने ही कमाल के हैं। दोस्तों, कफ कोल्ड का जैसे आजकल मौसम चल पड़ा है, हर दूसरा व्यक्ति छाती में जकड़न और जमे हुए कफ से परेशान है। तो बस आज उसी के लिए एक आसान सा नुस्खा आप सबके बीच लाई हूँ। दालचीनी से आप भली भांति वाकिफ हैं दोस्तों, सबके किचन में अवेलेबल रहती है। आपको करना बस इतना है कि दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा लेकर मुंह में रखकर चूसते रहना है। ज्यों-ज्यों उसका रस आपके अंदर जाएगा, वो छाती में जमे कफ को आसानी से निकालने में आपकी ज़रूर मदद करेगा। करके देखिए, बहुत कारगर है। आज के लिए बस इतना ही। जल्द ही फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।